યુવાઓને નશાની લત લગાવતી કફ સિરપની 42,000 બોટલો એનસીબીએ પકડી પાડી છે। આ દવામાં નશા માટે વપરાતું મટીરીયલ પણ મળી આવ્યું છે। વિવિધ સ્થળોએ એનસીબીએ તપાસ કરતા આશરે 10 લાખના મુદ્દામાલ સાથે 3 આરોપીઓને ઝડપી પડાયા છે। અમદાવાદના હાથીજણ અને બહેરામપુરા તથા પાટણમાંથી આ બોટલોનો જથ્થો ઝડપાયો છે। યુવાનોને નશો કરવા આ દવા આપવામાં આવતી હતી। 30 तारीख को हम लोगों ने पाटन में से एक इलीगल गोदाम में करीब 310 बॉक्स पकड़े, जिन बॉक्स के अंदर कोडीन बेस कफ सिरप मिले, जिनका नाम सेफ कोड करके था। ये जो दवाएं हैं खांसी के लिए प्रयोग करी जाती हैं, लेकिन इनके अंदर कोडीन यानी अफीम की मात्रा भी रहती है, जिसको कि लोग नशे के रूप में प्रयोग करते हैं। ये जो कंपनी थी, इसके पास लाइसेंस अहमदाबाद का था, लेकिन इसने इलीगली पाटन में रखी हुई थी। करीब 37,000 बोतल थी, यानी कि करीब 310 बक्से। और इसके बाद जब हम लोगों ने फॉलोअप ऑपरेशन किया अहमदाबाद के अंदर, तो पहले फॉलोअप में हाथीजन चौकड़ी पर हम लोगों ने एक गाड़ी को पकड़ा लोकल पुलिस की मदद से, जिसके पास करीब 20 बक्से मिले, करीब 2,400 बोतल। फिर तीसरे फॉलोअप के अंदर हम लोगों ने एक घर में से, जो कि ओदब इंडस्ट्रियल एरिया के अंदर है, वहाँ 23 बक्से पकड़े, जिसके अंदर करीब 3,500 बॉटल्स थी। तो ये टोटल मिला के 42,000 से ज्यादा कोडीन बेस्ड कफ सिरप की बॉटल्स पकड़ी गई हैं, जिसमें 3 लोगों को अरेस्ट किया गया है। और तहकीकात में हम लोगों को ये पता चला है कि ये सारी बोतलें इलीगली उन लोगों को बेची जाती थी जो लोग नशे के आदी हैं, जिनके अंदर काफी युवा भी हैं और काफी अलग तरीके से लोग हैं। अहमदाबाद के अंदर काफी बड़ा डिस्ट्रीब्यूटर था, जिसमें कि 2 अपराध के अंदर मुंबई यूनिट ने भी उसको बुक किया गया था, उसको भी पकड़ा है हम लोगों ने।